हाय गाइस, आज हम चिकन बिरयानी बनाने जा रहे हैं। यहाँ पे ये चिकन है, तो हमने इसको अच्छी तरह वॉश कर लिया। अब इसमें हम एक कटोरी दही डालेंगे, और थोड़ी सी मिर्च डालेंगे, इसमें कुछ मसाले हैं। देगी मिर्च है, 1 टेबल स्पून, सॉरी टी स्पून, टेबल तो ज़्यादा हो जाएगा, और 1 टीस्पून धनिया पाउडर है, हाफ से भी थोड़ा कम गरम मसाला पाउडर है, हाफ टी स्पून जीरा भुना हुआ उसका पाउडर है, और ये फूड कलर है थोड़ा सा, हाफ टी स्पून हल्दी है, और 1 टीस्पून नमक है, जो हम इसमें ऐड करेंगे। मसालों को मैरिनेशन स्टार्ट हो जाएगा। इसको मैरिनेट करते हैं और इसको 1 घंटे के लिए हम फ्रिज में रखेंगे, बाहर नहीं रखेंगे इसको, ताकि और इसमें थोड़ा सा हम लेमन डालेंगे, टेस्ट इसका थोड़ा सा अच्छा आएगा। टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे इसमें। मसाला अच्छी तरह मिक्स करके ताकि पूरे वो चिकन पे सही से लग जाए, कोट हो जाए चिकन का अच्छी तरह। अगर आपको जल्दी है गाइस तो इसको 20-25 मिनट के लिए भी आप रख सकते हैं, और अगर आराम से बनाना है तो आपको कम से कम इसको 1 घंटे के लिए मैरिनेट करना होता है, ताकि आपको जल्दी बन जाए। गाइस हम इसको 1 घंटे चावल को बॉईल करेंगे, ये इसमें मसाला डालेंगे, स्पाइसी मसाला, ये बड़ी इलायची है, ये थोड़ी सी लौंग है, काली मिर्च है, छोटी इलायची है, बे लीफ है, और ये जावित्री है, ये हम बॉईल किया हुआ यहाँ हमने ये घी रख दिया है उतने के लिए, ये 2 मीडियम साइज के प्याज है, हम इसमें फ्राई करेंगे इसको।
जब तक हमारे चावल बॉयल हो रहे हैं फिर इसमें डालेंगे। गाइस ये हमने इसमें से बोटी निकाल ली है, क्योंकि नीचे लग भी जाती हैं या तो बहुत ज़्यादा घुल जाती हैं जब गल जाती हैं तो। पहले हम चावल को तेल लगाएंगे फिर चावल डालेंगे। तेल को ऐसे ही डाल देंगे। आप लोग भी ऐसे बनाइएगा।